दोस्तों, आज हमारा जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है ड्राई कफ, जिसको हम सूखी खांसी बोलते हैं। और ये जो सूखी खांसी होती है, ये शुरू में तो ये ब्रोंकाइटिस का रूप लेती है और बाद में ये अस्थमा बन जाती है। और फिर बाद में जब ये लंबे समय तक रहती है तो ये फेफड़े को बेकार कर देती है। तो पहला जो मैं सजेशन, जो कि टिप्स मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो ये है कि अगर आप दूध के शौकीन हैं, दूध लेते हैं और आपको ड्राई कफ भी है, सूखी खांसी है, तो जब भी आप दूध लें उसमें कॉफ़ी पाउडर डालें और कुछ दिन दूध अवॉइड करके देखें। देखो आपकी खांसी में इम्प्रूवमेंट है। अगर आपको दूध को अवॉइड करने से सूखी खांसी कम हो जाती है और आप दूध पीने के शौकीन हैं, तो दूध में कॉफ़ी पाउडर ले और देखो आपको कैसा लगता है। अगले वीडियोस में और मैं आपको रेमेडीज़ बताऊंगा इस बीमारी से, किस तरह से हम अपने आप को हील कर सकते हैं। टिल देन, बाय बाय, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। थैंक्स।